दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मोंटेलुकास सोडियम एंड लेवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड सॉल्ट्स के बारे में। यह एक एलोपैथिक दवा है। ये एल्केम कंपनी के एलसीएम नाम से आती है। सिप्ला कंपनी की मोंटेलुकास्ट और लेवोसिट्राजिन सॉल्ट आता है मॉन्टेर एलसी नाम से, और मोंटीकॉप भी ब्रांड नेम आता है एक कंपनी का। अलग अलग कंपनी का अलग अलग ब्रांड नेम है, लेकिन सॉल्ट जो है इसमें मोंटेलुकास सोडियम और लेवोसिट्राजिन है। यह एलर्जिक राइनाइटिस में यूज होती है। जैसे किसी को बार बार छींकें आ रही हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम है, चेस्ट में जकड़न हो जाती है, अस्थमा के कारण कफ आ रहा है, बार बार खांसी हो रही है, बार बार बलगम बार बार आ रहा है, आँखों से नाक से पानी आ रहा है, आँख नाक में खुजली हो रही है, और बार बार जैसे आपको जुकाम होता है तो आप मोंटेलुकास सोडियम और लेवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड यूज कर सकते हैं। जो सीजनल एलर्जिक हो जाती है, एलर्जिक प्रॉब्लम, जैसे सीजन चेंज होता है तो जुकाम होता है, उसमें भी ये यूज होती है। एलर्जिक राइनाइटिस के जो भी सिम्टम्स हैं, आप तो मोंटेलुकास सोडियम और लेवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड को यूज कर सकते हैं। लेकिन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि इसको खाने के बाद में नींद आती है, तो आप इसे खाने के बाद में एक तो ड्राइविंग ना करें, राइडिंग ना करें, कोई मशीन ना चलाएं, और इसको रात में सोने के पहले ही लें तो उचित होगा। धन्यवाद।